जिले में हुए आज लगातार बारिश से शहर से लेकर गांव तक सराबोर हो गया। मौसम की मिजाज आज अचानक सुबह ऐसा बदला कि पूरे दिन भर बारिश रुक रुक कर हो रही है। वहीं आज सुबह 9 बजे से लगातार 2 घंटे तक तेज बारिश होने के कारण कई इलाकों में पानी भर गया, साथ ही नदी नाले भी उफान पर आ गया है। इस मौसम की ये आज पहली बारिश है जिसने सभी तरफ पानी पानी ही कर दिया है। आपको बता दें कि मौसम विभाग पहले ही चेतावनी दिया था, जिसका व्यापक असर देखने को मिला। आसपास के ग्रामों को जोड़ने वाली सिकनी नाला भी उफान पर है। वहीं गरियाबंद और महासमुंद जिले को जोड़ने वाली सुखा नदी में तेज बहाव के साथ पानी आ रहा है, जिसमें पूरी नदी उफान पर आ गया है। ग्रामीण क्षेत्रों के कई घरों में पानी तक घुस आया है। वहीं आज की बारिश से आंगनबाड़ी से लेकर स्कूल तक में पानी का जमावड़ा देखने को मिला। तेज बारिश के कारण खेतों में दूर तक पानी पानी नजर आ रहे हैं, जिससे अब किसान पानी कम होने के इंतजार करेंगे। फिर एक बार कृषि कार्य में तेजी आएगी। अच्छी बारिश से तालाबों से लेकर छोटे छोटे नालों में पानी जमा हुआ है, जिसका पूरा फायदा ग्रामीण क्षेत्रों में पानी के बहाव में मछली पकड़ कर ले रहे हैं। Music for marketing and promotional videos.